तीन ऐसे गैजेट्स जो आज के जमाने में बिल्कुल विलुप्त हो चुके हैं। पहले इनका रुतबा ही अलग था, जैसे आज फोन और लैपटॉप का है। चलिए शुरू करते हैं आज का मुद्दा। नंबर 3, पेजर। आज हम व्हाट्सएप के सीन किए हुए मैसेज का रिप्लाई नहीं देते, लेकिन पहले के जमाने में पेजर था, एक छोटा सा पेजर। जब उस पे बीप की आवाज आती तो समझ लो किसी ने याद किया है, भाग के चले जाओ। अब सोचो अगर पेजर को आई लव यू बोलना होता तो वो कैसे बोलता, कमेंट्स में बताओ। नंबर 2, फ्लॉपी डिस्क। ये डिस्क सिर्फ 1.44 MB डाटा अपने पास रख सकती है। आज के जमाने में इसमें एक फोटो तक ना आए, HD तो दूर की बात है। नंबर 1 को जानने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दो। नंबर 1, टाइपराइटर्स। टाइपराइटर को आज के कीबोर्ड का दादाजी कह सकते हैं, और अगर टाइप करते हुए पेज पे गलती हो गई तो बैक स्पेस का कोई ऑप्शन नहीं है, नया पेज निकालो और फिर से लिखो। ऐसा करते करते शाम कर दो। यही है टाइपराइटर का फंडा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में और भी इंटरेस्टिंग